फेसबुक स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है, आवाज़ नहीं आ रहा है। दोस्तों, हम फेसबुक में किसी का स्टोरी देखने चाहते हैं, स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है, आवाज़ नहीं आ रहा है। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, स्टोरी में जो भी म्यूज़िक लगा है, आवाज़ नहीं आ रहा है। अगर आपके साथ भी फेसबुक में यह प्रॉब्लम हो रहा है, फेसबुक में स्टोरी ओपन करते हैं, स्टोरी में जो साउंड है वो यहाँ पर नहीं आ रहा है, कैसे आप ये प्रॉब्लम ठीक करेंगे, इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल बताने जा रहा हूँ। अगर आप जानना चाहते हैं, वीडियो को बिना स्किप करे आखिर तक जरूर देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, वीडियो से कुछ भी सीखने को मिलता है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आप फेसबुक में किसी का स्टोरी ओपन करते हैं, स्टोरी के अंदर जो भी म्यूज़िक लगा हुआ है, आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब यह प्रॉब्लम कैसे ठीक करना है, स्टूडियो में आपको बता देता हूँ। दोस्तों, फेसबुक के अंदर ही सेटिंग दिया है, पहले मैं आपको बता देता हूँ। आखिर फेसबुक में अगर आप स्टोरी ओपन कर रहे हैं, क्यों आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है। दोस्तों, फेसबुक के अंदर बग होता है, कई बार ग्लिचेस की वजह से फेसबुक में स्टोरी में साउंड नहीं आता है, ठीक है। अब ये प्रॉब्लम कैसे आप ठीक करेंगे, चलिए मैं आपको बता देता हूँ। बताने से पहले आप सभी से छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से वीडियो पे लाइक करना, आपके लाइक करने से हमें मोटिवेट मिलता है। और ये वीडियो को अपने दोस्तों के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप जहाँ पर भी उसके शेयर करना, ताकि उनके पास भी ये इन्फॉर्मेशन पहुँच सके, वो भी अपने फेसबुक में ये प्रॉब्लम ठीक कर सकें। तो आपको अपने मोबाइल में सेटिंग ओपन करना है। सेटिंग में आने के बाद थोड़ा सा नीचे आइए, नीचे देखिए ऑप्शन है ऐप्स, सिलेक्ट करना है। और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है ऐप मैनेजमेंट, सिलेक्ट कर लीजिए। सिलेक्ट करने के बाद देखिए सर्च बॉक्स से यहाँ पर क्लिक करना है, फेसबुक सर्च कर लीजिए। ये रहा फेसबुक, सिलेक्ट करना है फेसबुक, ऐप इन्फो सेटिंग में आना है। और इसके अंदर देखिए ऑप्शन है स्टोरेज यूजेस, ये ऑप्शन सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से क्लियर कैश करना है, ठीक है। पहले यहाँ से क्लियर कैश कीजिए। क्लियर कैश करने के बाद यहाँ से आपको ऑल डेटा क्लियर करना है। अगर आपको अपने फेसबुक आईडी का पासवर्ड पता है तो आप यहाँ से ऑल डेटा क्लियर कर दीजिए, ठीक है। मैंने स्पेस यहाँ पर ऑल डेटा ऑप्शन होगा, इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से इसे डिलीट करना है, ठीक है। अगर आपको अपने फेसबुक अकाउंट का आईडी पासवर्ड पता है तभी आपको यहाँ से ऑल डेटा क्लियर करना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर देखिए ऑल डेटा क्लियर कर लेता हूँ। ऑल डेटा जैसा कि यहाँ पर देखिए मैंने क्लियर कर दिया है, ठीक है। ऑल डेटा क्लियर करने के बाद ये सेटिंग क्लोज करना है। और फिर आपको अपने मोबाइल में प्ले स्टोर ओपन करना है। प्ले स्टोर में आने के बाद सर्च के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पर सर्च कर लीजिए फेसबुक। जैसा आप फेसबुक सर्च करेंगे तो आप देखेंगे आपको यहाँ पर फेसबुक में एक नया अपडेट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसे आप स्टोरेज यूजर्स से क्लियर कैश करेंगे, ऑल डेटा क्लियर करेंगे, आपको फेसबुक में नया अपडेट देखने को मिल जाएगा। तुरंत ही देख सकते हैं यहाँ पर नया अपडेट आ चुका है और यहाँ से आपको फेसबुक अपडेट करना है, ठीक है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हो फेसबुक अपडेट हो रहा है। अपडेट करने के बाद फेसबुक के अंदर जो भी प्रॉब्लम है वो यहाँ पर सॉल्व हो जाएंगे। दोस्तों, फेसबुक में बग ग्लिचेस की वजह से यह प्रॉब्लम हो रहा है, स्टोरी में आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड नहीं आ रहा है। जैसे आप ऐप इन्फो से फेसबुक के अंदर से क्लियर कैच करेंगे, ऑल डेटा क्लियर करते हैं, यहाँ पर तुरंत ही आपको अपडेट देखने को मिलेगा और यहाँ से आपको फेसबुक अपडेट कर लेना है, ठीक है। जैसे आप प्ले स्टोर के अंदर आएंगे, फेसबुक अपडेट ऑप्शन आपको मिलेगा, अपडेट करना है। जैसा कि यहाँ पर यह फेसबुक अपडेट हो रहा है, आपको थोड़ा सा वेट करना होगा। अपडेट होने के बाद यहाँ से ही आपको फेसबुक ओपन करना है, ठीक है। फेसबुक ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पर फेसबुक लॉगिन करना है, ठीक है। यहाँ पर मैं फेसबुक लॉगिन कर लेता हूँ, ठीक है। थोड़ा सा वेट करते हैं। यहाँ से इसे नोट नाउ करते हैं, इसे यहाँ से स्किप कर सकते हो, ठीक है। और इसे सिलेक्ट करते हैं। एक बार ये लॉगिन हो जाए, यहाँ से स्किप करते हैं। दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो ये लॉगिन हो चुका है। लॉगिन होने के बाद
जैसे मैं आपको ये स्टोरी ओपन करके दिखाता हूँ दोस्तों, मैं आपको यहाँ पर वॉल्यूम देकर नहीं सुना सकता। आप सबको पता है चैनल पे कॉपीराइट इशू हो सकता है म्यूजिक की वजह से, इस वजह से मैं आपको नहीं सुना रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर यह प्रॉब्लम आप इसी तरीके से सॉल्व कर सकते हो। अगर आप फेसबुक में स्टोरी ओपन कर रहे हो, स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है, इसी प्रोसेस से यह प्रॉब्लम ठीक कर सकोगे। तो ज़रूर ये सारे स्टेप फॉलो कर लेना। अगर आपको फ्री अच्छा लगा, फ्री से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से फ्री पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।